सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले वीवो i400 5G का फ़ोन अगर आप यूज करते हो इसमें साउंड प्रॉब्लम है तो उस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करेंगे इस वीडियो में लाइक करूँ बताएंगे। आवाज़ यहाँ पे बढ़ा के शुरू से लेकर एंड तक वीडियो में बना रही है। तो यहाँ फ़ोन की सेटिंग देखने को मिलेगा तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना। सेटिंग को ओपन कर दो तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे स्क्रॉल करना है, साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। यहाँ पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखने को मिलेगा ऑटो वाला जो है ऑप्शन नीचे की तरफ। इस वाले ऑप्शन पे अगर आप में बंद है तो इसको ऑन कर देना। जैसे इसको ऑन करते हो तो यहाँ पे 150% वॉल्यूम बढ़ेगा। फिलहाल यहाँ पे मैं आपको चेक करके भी दिखा देता हूँ। अगर ये बंद रहता तो यहाँ पे 100% बढ़ता है। जैसे इसको हम ऑन कर देते हैं यहाँ पे 150% वॉल्यूम बढ़ चुका है। इसके बाद यहाँ से अलार्म का वॉल्यूम यहाँ से कम होगा तो यहाँ से बढ़ा सकते हो। अगर नोटिफिकेशन का या रिंगटोन का यहाँ से कोई भी वॉल्यूम कम है यहाँ से बढ़ा सकते हो। तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। वीडियो यूजफुल लगे